इंस्टाग्राम रील्स में दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है। आप किसी के रील को जब चालू करके देख रहे हैं, रील्स में दोस्तों क्या सॉन्ग लगाया है उसने, आपको सुनाई नहीं दे रहा है दोस्तों, या आपने जो रील अपलोड किया दोस्तों उसका भी साउंड आपको सुनाई नहीं दे रहा है। आज की इस प्रॉब्लम को दोस्तों हम इस वीडियो में सॉल्व कर देंगे। जो आप गैलरी में डाउनलोड किए हैं दोस्तों रील्स, वो भी साउंड नहीं सुनाई दे रहा है। आज की इस प्रॉब्लम को दोस्तों हम इस वीडियो में 100% सॉल्व करेंगे। आपको सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है दोस्तों, और आपको दोस्तों अपने फ़ोन में अपने इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। ठीक है, इंस्टाग्राम पर क्लिक करके ओपन करने के बाद नीचे आपका फोटो दिख रहा होगा, डीपी दिख रहा होगा। मेरा मतलब है कि सिंपल से आपको अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक कर देना है। ठीक है, प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ऊपर 3 लाइन्स का ऑप्शन दिख रहा होगा। आपको दोस्तों उस 3 लाइन्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ठीक है, 3 लाइन्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब आपको स्क्रॉल डाउन करके एकदम नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर हेल्प का ऑप्शन होगा, आपको हेल्प के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है ढूंढ के। ठीक है, कहीं भी होगा, आपको हेल्प के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों ऊपर रिपोर्ट अ प्रॉब्लम का एक ऑप्शन दिख रहा होगा। ठीक है, आपको रिपोर्ट अ प्रॉब्लम के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों रिपोर्ट प्रॉब्लम विदाउट सेइंग करके एक ऑप्शन होगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। कोई या रिपोर्ट प्रॉब्लम का भी होगा, हर मोबाइल में अलग अलग ऑप्शन रहता है, तो आपको उस पर क्लिक कर देना है। रिपोर्ट प्रॉब्लम विदाउट सेइंग के ऑप्शन पर जब आप क्लिक कर देंगे कुछ इस तरह के इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों इंक्लूड एंड कंटिन्यू का ऑप्शन दिखेगा, आपको इंक्लूड एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर दोस्तों क्लिक कर देना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर कुछ टाइप करना पड़ेगा। मेरे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप वहाँ से कॉपी करके ला के यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं, टाइप कर सकते हैं। क्या टाइप करना है यहाँ पर सब कुछ आपको देखने को मिलेगा, मेरे डिस्क्रिप्शन में भी आपको देखने को मिलेगा। रिस्पेक्ट इंस्टाग्राम टीम्स आई कैन नॉट, ऐसे कुछ करके होगा, अगर पढ़ूंगा तो काफ़ी लेट हो जाएगा। इतना आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा दोस्तों। और जहाँ भी प्रॉब्लम आपको आ रही है उसका स्क्रीनशॉट ले लेना है दोस्तों। स्क्रीनशॉट लेने के बाद यहाँ पर दोस्तों अपलोड का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जब आप अपलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपका गैलरी ही ओपन हो जाएगा। उस स्क्रीनशॉट को क्लिक करके यहाँ पर अपलोड कर देना है दोस्तों। ठीक है, यहाँ पर जब इतना आप टाइप कर देंगे, टाइप करने के बाद दोस्तों ऊपर सेंड का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको उस सेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। ठीक है, सेंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद अब आपको दोस्तों एक काम और करना है। आपको दोस्तों अपने फ़ोन में अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ठीक है, प्ले स्टोर को जब आप ओपन कर लेंगे, ओपन करने के बाद सर्च वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। सर्च वाले ऑप्शन पर दोस्तों क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम सर्च कर लेना है। ठीक है, इंस्टाग्राम जब आप यहाँ पे सर्च कर लेंगे, अगर आपका दोस्तों इंस्टाग्राम अपडेट नहीं होगा, आप यहाँ पर अपडेट पर क्लिक करके इसे अपडेट कर लेना। 100% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा दोस्तों।